हेलो बच्चों, स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का हमारे नए वीडियो में। मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कलर के नेम और 2D शेप के नेम। तो बच्चों वीडियो को पूरा देखिए। ये है हमारे कलर, ये है रेड कलर, ग्रीन कलर, वायलेट कलर, पैरट कलर, ऑरेंज कलर, ब्राउन कलर, स्काई ब्लू कलर, ये है पिंक कलर, ब्लू, ये है येलो। फर्स्ट शेप है हार्ट, स्टार, पेंटागन, पाई, सिलेंडर, यल। हार्ट, स्टार, पेंटागन, पाई, सिलेंड्रिकल, यल शेप। कलर करते हैं, ये है रेड कलर, हार्ट, हार्ट, ये है ब्लू कलर, स्टार, स्काई ब्लू, यह पेंटागन, पेंटागन, ग्रीन कलर, यह फाई, पाई, ऑरेंज कलर, सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल, येलो कलर, यल शेप। बच्चों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय बाय।